अंग्रेज अफसरों का आदेश आ चुका था 10 दिन। उसके बाद या तो रेलवे लाइन पूरी होगी या फिर किसी की गर्दन झुकेगी। मजदूर डर से टूट चुके थे, ना खाने की ताकत, ना काम करने की हिम्मत। वक्त हमारे खिलाफ था, पैसा वो तो था ही नहीं। तभी मेरी नजर हमारी आखिरी उम्मीद पर पड़ी, थोड़ी सी मूंगफली और मुट्ठी भर गुड़। मैंने आग जलाई, गुड़ को पतीले में डाला। जैसे जैसे गुड़ पिघलता गया मैं उसे चलाता गया। मूंगफली डाली, हाथ रुकने नहीं दिए। एक पल को लगा सब बर्बाद हो गया। फिर मैंने उस गरम मिश्रण को एक पत्ते पर फैला दिया। जैसे ही उन्होंने पहला कौर लिया, थके शरीर में कुछ बदलने लगा। आंखों में चमक लौटी, सांस सीधी हुई, कंधे फिर से उठे। जो लोग गिरने वाले थे वो फिर से हथौड़ा उठाने लगे। उस दिन जो मजबूरी में बना था वही आगे चलकर चिक्की कहलाया। ये कोई मिठाई नहीं थी, ये थी मेहनत की ताकत और भूखे पेट का हथियार।